खेल का समय हो गया। छोटी डिब्बे में गाड़ी के पुर्जे हैं। हमारा आज का काम इन पुर्जों को एक साथ जोड़ना है। क्या आप अनुमान लगा सकते हैं कि यह कौन सी गाड़ी है? ये इसका बड़ा टायर है। इस तरह के बड़े टायर 4 हैं। यह काम जल्द ही तैयार हो जाएगा। क्या आपको ये पता चल गया है कि यह कौन सी कार है? संगठन पूरा हो गया। सोचो और क्या कमी है? बिल्कुल यही है, ये पलटी हुई गाड़ी। आखिरी स्क्रू लगाने पर अचानक एक बड़ा और शक्तिशाली ट्रैक्टर दिखाई दिया। ट्रैक्टर खेत पर आ गया। आज का दूसरा कार्य इन फलों को इकट्ठा करना है। पीला ट्रैक्टर रवाना हुआ। वह स्ट्रॉबेरी ले रहा है। लाल स्ट्रॉबेरी। नीला ट्रैक्टर शुरू हुआ। वह संतरे ले रहा है। नारंगी संतरा। बैंगनी ट्रैक्टर चल पड़ा। पीले शिमला मिर्च। संतरी रंग का ट्रैक्टर निकला। वह कटहल लेता है। हरा ट्रैक्टर चल पड़ा। उसने बैंगनी रंग का रास्पबेरी लिया। ट्रैक्टर ने खेत में सभी फलों को एकत्र कर लिया। उनका बहुत धन्यवाद। इस एपिसोड का वीडियो पसंद करने वाले बच्चों, क्या आप मुझे एक छोटा सा लाल फूल दे सकते हैं?